Hello guys, I am Professor Salimullah, welcome you all. And in this video, we will learn about how to find the scale of the vertical photographs and with solved university examples in English as well as in Hindi. Let us first see about the vertical photograph. The photographs which are taken with the camera axis as nearly as vertical as possible and do not have tilt more than 1 degree. Aise photographs jo कैमरा एक्सिस जिसका वर्टिकल टोटली वर्टिकल होता है और टिल्ट नहीं होता, जिसका एंगल 1 डिग्री से ज़्यादा नहीं होता, ऐसे फोटोग्राफ्स को वर्टिकल फोटोग्राफ्स कहेंगे. फॉर एग्जांपल ये फोटोग्राफ आप देख सकते हैं जिसका सिर्फ हम टॉप व्यू देख सकते हैं, इस फोटोग्राफ्स को हम वर्टिकल फोटोग्राफ. Now, how to find the scale of the vertical photograph? Now, generally, it is the ratio of distance between the points on a map to the distance between the same points on a ground. जो भी मैप के ऊपर हम पॉइंट सिलेक्ट करेंगे उन दोनों का डिस्टेंस डिवाइडेड बाय द डिस्टेंस ऑफ सेम पॉइंट्स ऑन द ग्राउंड. जो ग्राउंड के ऊपर सेम पॉइंट्स रहेंगे उनका रेशियो, इसको हम क्या कहेंगे, स्केल कहेंगे. स्केल ऑन अ मैप इज यूनिफॉर्म. मैप के ऊपर का स्केल यूनिफॉर्म रहता है बिकॉज मैप इज एन ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, क्योंकि मैप ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन होता है. The scale of vertical photograph is the ratio of photo distance to the corresponding ground distance. जो भी photo distance होता है divided by corresponding ground के जो points रहते हैं उनका distance, उसे क्या कहेंगे, scale कहेंगे. Since photograph is a perspective view, scale varies from point to point. क्योंकि क्या होता है, जो भी हम vertical photograph देखते हैं वो perspective view होता है उसका, ठीक है, तो point to point उसका scale क्या होगा, change हो सकता है. Further variations in scale are introduced with variation in terrain elevation. Terrain means ground. Ground ka elevation mein changes rahenge to scale mein bhi changes ho sakte hain. Let us observe the diagram. Here L is the exposure station, that is the position of lens in camera. Now small ABCD is the photo position in the camera, or photo position bolte usko, ya film position kahenge hum. कैपिटल ए बी सी डी, दीज आर द ग्राउंड पॉइंट्स जो भी हमने कैप्चर किए हैं कैमरा से. ओके, नाउ कैपिटल एच बी द फ्लाइंग हाइट ऑफ द एयरक्राफ्ट अबाउ डेटम. इस लाइन को आप देख रहे हैं, ये डेटम लाइन है. ओके, नाउ एच ए, एच बी, एच सी एंड एच टी, दीज आर द वर्टिकल डिस्टेंसेस अबाउ द डेटम ऑफ पॉइंट ए, बी, सी and D respectively. Now here OC and OD, these are the projection of points C and D to the vertical or optical axis. Is axis ko kahenge hum optical axis kahenge. Okay, now next is same OA and OB, these are the projections of A and B on the optical axis. Now small f is the focal length of camera, that is the distance between the exposure station to the photo film. Now what is the datum scale? Datum scale is the ratio of focal length of camera divided by flying height. Now for the scale of the vertical photographs, consider two triangles L small AB and L capital AB. Observe the figure. Here these are the two similar triangles, so that the ratio of the bases, that is AB upon capital AB, is equal to capital LA divided by capital L capital A. Okay, now this is the ratio of, now AB is the photo distance and capital AB, this capital AB is the ground distance. Okay, and these are the vertical distances, that is LA small and capital LA. Okay, now here this is the first ratio, and if we consider the second triangle, that is triangle capital L O small a and triangle capital L O A and A. अगर ये दो ट्रायंगल कंसिडर किए तो यहाँ पे बेसिस जो है, जैसे कि L, यहाँ पे क्या होगा,
LA upon capital LA is equal to, यहाँ पे ये भी डिस्टेंस हम कंसिडर करेंगे, जैसे कि ये वर्टिकल वाला है, तो ये वर्टिकल वाला अगर कंसिडर किया है तो F is the focal length of the camera divided by, तो इस वर्टिकल डिस्टेंस को कंसिडर करना पड़ेगा हमें, ये वाला यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये वाला डिस्टेंस कैसे रहेगा, कैपिटल H ये टोटल डिस्टेंस है यहाँ से लेके ये कैपिटल H A, इसको अगर हमने यहाँ ये वाला डिस्टेंस माइनस किया तो डेट इज़ एच ए, ये कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दो कंडीशंस हैं, जैसे कि फर्स्ट ट्रायंगल में हमने कंसिडर किया था ये दो ट्रायंगल्स, यहाँ पे ये रेशो आ गया, सेकंड ट्रायंगल से कंसिडर किए ये रेशो आ गया, दोनों को अब दोनों भी वैल्यू में ये दो चीज़ कॉमन है एल ए अपॉन कैपिटल एल ए, ठीक है, दोनों को इक्वेट किया तो ये इक्वेशन मिलेगा आप हमको, ठीक है। अब यहाँ पे ऑब्जर्व किया तो एच ए मीन्स द हाइट ऑफ द ग्राउंड पॉइंट अबाउ डेटम, ओके, तो रेशो ऑफ ए बी अपॉन ए बी इज द फोटो स्केल, दैट इज एस एट ए, इफ वी कंसिडर द स्केल एट ए देन द फॉर्मूला फॉर द स्केल एस ए इज इक्वल टू एफ अपॉन एच माइनस एच ए, फॉर एस बी सिमिलरली सिर्फ यहाँ पे एच बी डाल देंगे, सी के लिए यहाँ पे एस सी डाल देंगे, डी के लिए यहाँ पे एच डी डाल देंगे, फॉर्मूला वही रहेगा। इन जनरल द स्केल ऑफ द वर्टिकल फोटोग्राफ इज इक्वल टू स्मॉल एफ अपॉन कैपिटल एच माइनस एच, हेयर एच इज द एवरेज एलिवेशन ऑफ द ग्राउंड अबाउ द डेटम और एवरेज एलिवेशन ऑफ द टेरेन अबाउ द डेटम। तो इस तरह से हम स्केल ऑफ द वर्टिकल फोटोग्राफ फाइंड आउट कर सकते हैं। अदर मेथड्स टू डिटरमाइन द स्केल, तो बाय द कंपेरिजन ऑफ फोटो डिस्टेंस अपॉन ग्राउंड डिस्टेंस, ये तो फॉर्मूला हमें पता है, द रेशियो ऑफ इफ वी कंसिडर स्मॉल एल इज द डिस्टेंस ऑफ ऑन द फोटोग्राफ बिटवीन टू पॉइंट्स से ए एंड बी हैविंग सेम एलिवेशन एंड कैपिटल एच द स्केल इज द डिस्टेंस बिटवीन द सेम पॉइंट्स ऑन द ग्राउंड, सेम पॉइंट्स का एलिवेशन रहेगा, तो एल स्केल इज द स्केल इज इक्वल टू स्मॉल एल अपॉन कैपिटल एल, ठीक है, दैट इज फोटो डिस्टेंस अपॉन ग्राउंड डिस्टेंस। By the comparison of photo distance and map distance, we can also find out the scale of the photograph. That is, photo scale divided by map scale is equal to photo distance upon map distance. इस तरह से भी हम scale of the photo find out कर सकते हैं. Let us see the example on the scale of the photograph. Now, in this example, आप video pause करके देख सकते हो क्या पूछा है. AB दिया है, लाइन AB इज मेजर्ड 9.3 सेंटीमीटर ऑन अ फोटोग्राफ, मतलब फोटो के ऊपर का डिस्टेंस दिया है 9.3 सेंटीमीटर, टेकन विथ एन एरियल कैमरा हैविंग अ फोकल लेंथ ऑफ 15 सेंटीमीटर, स्मॉल f की वैल्यू दे दी है 15 सेंटीमीटर, द सेम लाइन मेजर्स 3.2 सेंटीमीटर ऑन अ मैप, मैप के ऊपर भी 3.2 सेंटीमीटर दिया है, टू अ स्केल ऑफ 1:50,000, मैप स्केल दिया है 1:50,000, कैलकुलेट द फ्लाइंग हाइट ऑफ द एयरक्राफ्ट इफ द एवरेज अल्टीट्यूड ऑफ द ग्राउंड इज 250 मीटर, तो एवरेज अल्टीट्यूड एवरेज एलिवेशन ऑफ द ग्राउंड 250 मीटर दिया है, तो सॉल्यूशन में पहले जो भी गिवन डाटा दिया है उसको लिखना पड़ेगा। गिवन डाटा में क्या दिया है, कंसिडर करेंगे स्मॉल एल इज द फोटो डिस्टेंस दैट इज 9.3 सेंटीमीटर, कैपिटल एल इज द मैप डिस्टेंस 3.2 सेंटीमीटर, F is the focal length of the camera that is 15 centimeter. अब यहाँ पे focal length को हमें क्या करना है, मीटर में कन्वर्ट करना है, that is 0.15 meter. Map scale जैसे दिया है वैसे लिख लो 1:50,000 and H average is the average altitude of the ground that is 250 meter दिया है. Now if F is the scale of the photo and H is the flying height of the aircraft by using the relation or formula, photo scale ये फॉर्मूले को इस्तेमाल करना है, फोटो स्केल अपॉन मैप स्केल इज इक्वल टू फोटो डिस्टेंस अपॉन मैप डिस्टेंस। अब फोटो स्केल दिया है, मैप का स्केल दिया है, सॉरी फोटो स्केल हमें निकालना है इस फॉर्मूले से, और फोटो डिस्टेंस मैप स्केल दिया है हमें, तो इस फॉर्मूले में दिए हुए वैल्यूज़ को पुट करो और एस की वैल्यू फाइंड आउट करो। जब एस की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो हमें पता है फोटो स्केल का फॉर्मूला है एस इज इक्वल टू एफ अपॉन एच माइनस एच एवरेज, ऑलरेडी एच एवरेज दिया हुआ है, सिर्फ यहाँ पे हम एच एवरेज की वैल्यू पुट करेंगे मीटर में और यहाँ पे फोकल लेंथ की वैल्यू मीटर में पुट करेंगे, ठीक है। अब इससे क्या होगा, यहाँ पे फोटो स्केल मिला है तो इस फॉर्मूले में एस की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे, तो कैपिटल एच हमें फाइंड आउट करना है, टू बी कंटिन्यू इस फॉर्मूले में डाल दो
और H की वैल्यू इस तरह से फाइंड आउट करो, H की वैल्यू 2836.20 मीटर मिल जाएंगी। तो ये हो गई हमारी फ्लाइंग हाइट। नेक्स्ट टाइप का प्रॉब्लम पूछा जाता है इस तरह से, अ लाइन ए बी 2000 मीटर लॉन्ग, ए बी का डिस्टेंस 2000 मीटर दिया है, लाइंग एट एन एलिवेशन ऑफ 500 मीटर मेजर्स 8.65 सेंटीमीटर, एलिवेशन ऑफ द ग्राउंड कितना है 500 मीटर है और इट इज़ मेजर 8.65 सेंटीमीटर ऑन अ वर्टिकल फोटोग्राफ, वर्टिकल फोटोग्राफ के ऊपर उसका डिस्टेंस है 8.65 सेंटीमीटर, मतलब फोटो डिस्टेंस है 8.65 सेंटीमीटर, फॉर विच फोकल लेंथ इज 20 सेंटीमीटर, एफ की वैल्यू 20 सेंटीमीटर दी हुई है, डिटरमाइन द स्केल ऑफ द फोटोग्राफ इन एन एरिया द एवरेज एलिवेशन ऑफ विच इज़ अबाउट 800 मीटर। अभी यहाँ पे एवरेज एलिवेशन दिया है 800 मीटर, फोकल लेंथ 20 मीटर, सॉल्यूशन में गिवन डाटा लिख लीजिए पहले, कैपिटल एल दिया है दैट इज लेंथ ऑन ग्राउंड 2000 मीटर, स्मॉल एल दिया है 8.65 सेंटीमीटर दैट इज फोटो डिस्टेंस दिया है, एंड फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर दिया हुआ है। अब यहाँ पे देर आर टू केसेस इन द एग्जांपल, इन फर्स्ट केस वी नीड टू डिटरमाइन द हाइट ऑफ द एक्सपोजर स्टेशन, सबसे पहले हमें क्या करना है एक्सपोजर स्टेशन की हाइट फाइंड आउट करनी है, मतलब एयरप्लेन की हाइट फाइंड आउट करनी है अबव मीन सी लेवल, दैट इज कैपिटल एच डिटरमाइन करना है। तो फॉर्मूला है स्केल इज इक्वल टू फोटो डिस्टेंस अपॉन ग्राउंड डिस्टेंस। अब यहाँ पे फोटो डिस्टेंस दैट इज स्मॉल, अब यहाँ पे फॉर्मूला क्या है, स्केल का फॉर्मूला क्या होता है, फोटो डिस्टेंस अपॉन ग्राउंड डिस्टेंस इज इक्वल टू फोकल लेंथ अपॉन कैपिटल एच माइनस एच रहती है। अब यहाँ पे फोटो डिस्टेंस दिया है, ग्राउंड डिस्टेंस दिया है, तो उनकी वैल्यू यहाँ पे पुट की है, और स्मॉल एफ अपॉन एच माइनस एच, एफ की वैल्यू दे दी है, और पहले फर्स्ट केस में एच की वैल्यू एवरेज एलिवेशन ग्राउंड का दिया है 500 मीटर, तो इससे क्या करेंगे हम कैपिटल एच की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैपिटल एच की वैल्यू फाइंड आउट की। अब सेकंड स्केल में हमें क्या पूछा है, स्केल ऑफ द फोटोग्राफ फाइंड आउट करना है, कब, जब एवरेज एलिवेशन 800 मीटर का रहेगा तब, तो एच एवरेज यहाँ पे हमने लिया है 800 मीटर, तो फॉर्मूला क्या आएगा, स्केल इज इक्वल टू एफ अपॉन एच माइनस एच एवरेज, तो एच एवरेज की वैल्यू यहाँ पे हम पुट करेंगे और स्केल ऑफ द फोटोग्राफ निकालेंगे जब एवरेज एलिवेशन 800 मीटर का होगा तब, ठीक है। तो इस तरह से हम स्केल ऑफ द फोटोग्राफ फाइंड आउट कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हुए होंगे, कोई डाउट्स होगा तो मुझे डायरेक्टली आप कमेंट्स में पूछिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।